ਗੁਰਬੀਰ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹੋਗੇ ਜੋ ਆਜਾ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿ ਰਹੇ ਮੈਂ ਦੇਖੀਏ ਇਹ ਔਜਲਾ ਸਾਹਿਬ ਸਪੋਰਟਸ ਸੈਕਟਰੀ ਨੇ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਬੜੇ ਅੱਛੀ ਪੋਸਟ ਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮਝ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਕਮੀ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਤੁਸੀਂ ਘੱਟ ਦਿੱਤਾ ਦੋ ਸ਼ਬਦਾਂ 'ਚ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੇ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗਲਤ ਬਹੁਤ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗੀ ਜੀ ਵੀ ਪੈਸਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸਪੋਰਟਸਮੈਨ ਦੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਹੈ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕਈ ਵਰਤੋਂ ਹੁੰਦੇ ਆ ਸਪੋਰਟਸ ਇਨਫਰਾਸਟ੍ਰਕਚਰ ਜਿਹੜੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕੋਚਿਸ ਜਿਹੜੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਹਾਇਰ ਕਰਦੀ ਹੈ ਫੋਰਨ ਕੋਚਿਸ ਇਹ ਮੇਜਰ ਮਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਥੋੜਾ ਹੈ 12 ਲੱਖ ਰੁਪਿਆ ਸਾਲ ਇੱਕ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਸਾਰੀਆਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਚੈਂਪੀਅਨਸ਼ਿਪ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਕਰਾਉਣ ਨੂੰ ਸਿਰਫ 12 ਲੱਖ ਜਦੋਂ ਵਿਦੇਸ਼ ਕੋਈ ਟੀਮ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਫੰਡ ਕਰਦੀ ਹੈ ਅਗਰ ਉਹ ਪ੍ਰਾਇਰਟੀ ਸਪੋਰਟ 'ਚ ਜਾਂ ਦਿੰਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੋ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਪੈਸਾ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਸਪੋਰਟਸਮੈਨ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਸਭ ਸਾਈ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਕੰਟਰੋਲ 'ਚ ਅੱਗੇ ਸਪੋਰਟਸ 'ਚ ਕੀਤੀਆਂ ਦੋ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫੇਲ ਹੋ ਗਈਆਂ ਜੀ ਇੱਕ ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਕਾਉਂਸਲ ਆਫ ਸਪੋਰਟਸ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਜੀ ਜੀ ਉਹ ਪੈਕਅਪ ਕਰਤੀ ਉਹ ਦੋ ਦੋ ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ ਸਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਦੇ ਪੈਕਅਪ ਕਰਤੀ ਸੇਮ ਥਿੰਗ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਪੋਰਟਸ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਕਾਉਂਸਲ ਨਾਮ ਬਦਲਤਾ ਚੀਜ਼ ਹੋਈ ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਕਾਉਂਸਲ ਆਫ ਸਪੋਰਟਸ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਫਿਰ ਸਾਈ ਬਣਾਈ 1982 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਟੇਡੀਅਮ ਬਣ ਗਏ ਏਸ਼ੀਅਨ ਗੇਮਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦੇਖਭਾਲ ਲਈ ਰੱਖ ਰਖਾਵ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾਤੀ ਸਪੋਰਟਸ ਅਥਾਰਟੀ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਕੋਚਿੰਗ ਐਨਆਈਐਸ ਉਹਨਾਂ ਦੇਤੀ ਵਟ ਹੈਵ ਦੇ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸਡ ਆਹ ਹੁਣ ਤਾਂ ਕਾਮਨਵੈਲਥ ਗੇਮਸ ਕਰਕੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਸਟੇਡੀਅਮ ਰੈਨੋਵੇਟ ਹੋ ਗਏ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਬਾਥਰੂਮ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ ਸਟਿੰਕਿੰਗ ਸੋ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਕੰਟਰੋਲ ਨਾਲ ਕੁਆਲਿਟੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ ਲੋੜ ਹੈ ਇੱਕ ਭੁੱਖ ਹੈ ਇੱਕ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ ਪਬਲਿਕ ਦੀ ਵੀ ਸਾਡੇ ਖਿਡਾਰੀ ਅੱਗੇ ਕਰਨ ਰਾਈਟ ਕਸ਼ਪ ਜੀ ਜਿਹੜੀ ਆਰਥਿਕ ਕਾਰਗੁਜ਼ਾਰੀ ਹੈ ਬਹੁਤੀਆਂ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨਸ ਦੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਨਿੰਦਣਯੋਗ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਬਿੱਲ ਦੇ ਨਾਲ ਆਰਥਿਕ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਸੁਧਾਰ ਆਊਗਾ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਜੋ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਹੈ ਬਿੱਲ ਵਿੱਚ ਜੀ ਉਹ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨੇ ਆਰਥਿਕ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਔਰ ਮਾਰਕੀਟਿੰਗ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸਾਇਲੈਂਟ ਹੈ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਹਰੇਕ ਇੰਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਹੋਵੇ ਸਟੇਟ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਆਤਮ ਨਿਰਭਰ ਹੋਣ ਲਈ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਦੀ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸੈਕਟਰ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੂਗਾ ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਅਹਿਸਾਸ ਹੋਵੇ ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਮਿਸਯੂਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਏ ਫੰਡਸ ਕ੍ਰਿਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ IPL ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੇ ਅਰਬਾਂ ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਆ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਔਰ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਸੈਕਟਰ ਨੇ ਕੀਤੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹਨੇ ਪੈਸੇ ਲਾਏ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਮੇਰੇ ਮੈਨੂੰ ਇਹਦਾ ਰਿਟਰਨ ਔਨ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਹੈ ਜੀ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹ ਹੈਗਾ ਕਿ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਪਾਪੂਲਰਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਬਿਲਕੁਲ ਕਸ਼ਿਸ਼ ਜੀ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਵਾਪਸ ਆਉਣਾ ਪ੍ਰਗਟ ਆਰਥਿਕ ਹਾਲਤ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨਸ ਦੀ ਕਿਵੇਂ ਸੁਧਰ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਬਿੱਲ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਮਦਦ ਕਰੂਗਾ ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਸਾਡੇ ਡਿਫਾਈਨ ਹੋ ਜਾਣ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਕੀ ਰੋਲ ਆ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਯੂਨਿਟ ਸਟਰੋਂਗ ਹੋ ਜਾਵੇ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟਲੀ ਤਾਂ ਕਿ ਦੇਖੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਸਾਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਔਨ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਐਂਗਲ ਕਰਨੀ ਪਊਗੀ ਬਟ ਐਟ ਦਾ ਸੇਮ ਟਾਈਮ ਜੋ ਪਿਛਲੇ 40-50 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਉਹਦਾ ਨਤੀਜਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਕਾਮਨਵੈਲਥ ਗੇਮਸ ਤਾਂ ਲਿਆਂਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਦਿਖਾਈਏ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਇਜ਼ ਪ੍ਰੋਗਰੈਸਿੰਗ ਬਟ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਤਸਵੀਰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜਿਵੇਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਪੋਰਟਸ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਜਾਂ ਪ੍ਰਗਟ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀਆਂ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨਸ ਆ ਸਟੇਟ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨਸ ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਵਾਇਬਿਲਿਟੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਪੈਸੇ ਲੈਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ ਪਿਛਲੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ 5 ਸਾਲ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਆਏ ਨੂੰ ਹੋ ਗਏ ਪਰ ਉਦੋਂ ਵੀ 10 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਸਟੇਟ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਹੈਲਪ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਇਨ ਸਪਾਈਟ ਆਫ ਮਾਈ ਰਿਪੀਟਿੰਗ ਕਿ ਹਾਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੀਡ ਕਰੀਏ ਪਰ ਸਿਰਫ ਜਦੋਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਚੈਂਪੀਅਨਸ਼ਿਪ ਲਈ ਸਟੇਟ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਸਿਲੈਕਟ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਦੋਂ ਕੋਚਿੰਗ ਅਤੇ 15 ਦਿਨ ਦਾ ਕੈਂਪ ਸੋ ਦੈਟ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਸਪੋਰਟ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਆ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨਾਲ ਐਗਰੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਵੱਧ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਇਹਨਾਂ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨਾਂ ਦੀ ਪਰ ਐਟ ਦਾ ਸੇਮ ਟਾਈਮ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਟ੍ਰਾਂਸਪੇਰੈਂਸੀ ਲਿਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੰਨ ਲਓ ਜੇ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਬੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਸ਼ੂ ਰੇਜ਼ ਕੀਤਾ ਵੀ ਸਪੋਰਟਸ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਆਪ ਵੀ ਆਪਣੇ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰਾਂਸਪੇਰੈਂਸੀ ਲਿਆਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਗੁਰਬੀਰ ਜੀ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਆ ਸਕਦੀ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਜੀ ਬੜੀ ਸਿੰਪਲ ਗੱਲ ਹੈ ਇਹ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ ਹੈ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪੈਸਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਖੁਦ ਡਾਇਰੈਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਤਾਂ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨਾਂ ਨੂੰ ਸਵਾਏ 15 ਦਿਨ ਦੇ ਕੈਂਪ ਤੋਂ ਜਿਹਦੇ 100 ਰੁਪਇਆ ਮੈਂ ਖਿਆਲ ਡੇਲੀ ਮਿਲਦੀ ਹੋਣੀ ਕੋਈ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਲੰਬਾ ਚੌੜਾ ਮੈਂ ਆਈ ਐਗਰੀਡ ਵਿਦ ਯੂ ਮੈਂ ਮੰਨਦਾ ਬਟ ਐਟ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਚੱਲਦਾ ਹਾਂ ਇਹਦਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਯੂਟੀਲਾਈਜੇਸ਼ਨ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਬਕਾਇਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੌਂਪਦੀਆਂ ਐਸੋਸੀਏਸ਼ਨ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕਿਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕਦੇ 1-2 ਲੱਖ ਕਦੇ ਮਿਲਿਆ ਸਾਲ 2 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਉਹਦਾ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਫੁੜਕਲ ਪੈਸਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਆਪਾਂ ਮੋਟੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਆਓ ਦੀ ਇਸ਼ੂ ਇਜ਼ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਜ਼ ਇਨ ਦਿਸ ਹੋਲ ਬਿੱਲ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ ਲੈਜਿਸਲੇਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦਾ ਆਪਣਾ ਸਬਜੈਕਟ ਹੈ
गवर्नमेंट कंप्लीटली साइलेंट है। पिछले साल प्राइम मिनिस्टर ने कॉमनवेल्थ की गेम्स एथलीटा की तैयारी करने 762 करोड़ रुपए दिता से 2 साल जी 2 ईयर प्रिसीडिंग द गेम्स। इस साल वो कट के 150 करोड़ से लिया। क्या हुण कॉमनवेल्थ गेम्स अगले साल ओलंपिक गेम्स नहीं होनिया? ये नीजक रिएक्शन है क्योंकि अपने घर हो रही दिता गया। वह पैसा सारा स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने खर्चा है, वह 762 करोड़ फेडरेशन को तो गया ही नहीं जी। दूजी गल, हर नैशनल फेडरेशन अपने अकाउंट्स ऑडिट करके दिंदी है। वी हैव अग्रीड दैट इनू CAG दी ऑडिट कराओ, कोई हर्ज नहीं है। ट्रांसपेरेंसी सारे लोग चाहते हैं, इहदे च कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर कोई गंदी मछली हैगी है वह फड़ी जाऊगी। हुण कई फड़े नहीं गए वीर, अपना समा बड़ा थोड़ा वा, दो तीन होर इशूज है जिथे मैं तुहाडे व्यू लेना चाहना। एक फीलिंग आ कि यह बिल दे आउण नाल सारिया फेडरेशन से दो कंट्रोलिंग अथॉरिटीज हो जाएगियां, एक गवर्नमेंट और दूजी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, इतना कोई प्रॉब्लम आ जाएगी? बिल्कुल आएंगे। ये तो 100% तुसी सही पॉइंट फड़े, गवर्नमेंट कंट्रोल करना चाहती है, गवर्नमेंट इन द नेम ऑफ रेगुलेशन कंट्रोल करना चाहती है। प्रगट जिमें हॉकी नाल होया वा, क्योंकि इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन जी IHF नू रेकनाइज नहीं करते और हॉकी इंडिया नू रेकनाइज करते, यो प्रॉब्लम बाकी फेडरेशन एसोसीएशन च आ सकती है? ब्यूट, बहुत अच्छा पॉइंट। वो तो बेसिकली देखो हॉकी फेडरेशन की तो आप इतने ना ही गल करिए, क्योंकि जो असी पिछले 20-25 साल मैं परसनली भुगतिया है, मेरा ख्याल है कि ये हर बंदे नू भी पता कि इंडियन हॉकी फेडरेशन किदा रन होंदी सी, हॉकी इंडिया किदा बनी, ते हुण उहदे आ खिचम खिच दे विच अल्टीमेटली मर कौन रहा, जां प्लेयर मर रहा जां कला मर रही है। कश्यप जी, क्योंकि समा बड़ा थोड़ा अपने कोल, एक फीलिंग है कि जिहड़ा स्पोर्ट्स है वह स्टेट सबजैक्ट है और केंद्र इहदे ते कोई इंटरवेंशन इंटरफेयर नहीं कर सकता। तुहानूं लगदा वा कि एक एफर्ट आ स्टेट्स दीआं पावर्स नूं सेंट्रलाइज करन दा? जो इस ओरिजिन है इस बिल का, वह है कॉमनवेल्थ गेम्स के स्कैंडल जोड़े है। प्रॉब्लम यह है कि गड़बड़ हुई, जो पैसे हेरा फेरी हुई, उसका सोल्यूशन उन्होंने लीगल कढ़िया। दिस इज एन अटैम्प्ट टू हैव ए लीगल सोल्यूशन टू अ प्रैक्टिकल प्रॉब्लम। फाइनैशियल प्रॉब्लम फाइनैशियल तरीके दे नाल करो, तुम ये थोड़ी कि लॉ बना दोगे तो रातों रात सब कुछ राम राज आजूगा। उसनू फाइनैशियल इनप्रोपराइटी फाइनैशियली हैंडल करो, लीगल लॉ बनाने कोई खास फायदा नहीं। मैं कमर जी, मैं अपने बड़े सीनियर मेरे कोलीग ने इन्हों बिल्कुल सहमत नहीं, इन्होंने अंडरस्टैंडिंग मेरा ख्याल मैं थोड़ा जहाँ दादा, क्योंकि मैं दिल्ली रहना है, आयू विच मेरा काफ़ी आना जाना है, इस बिल बारे मैं बहुत स्टडी भी किया हुआ है। ये सेंटर और स्टेट के पावर्स ने कॉन्स्टिट्यूशन गरंटी, एक होंगी है स्टेट लिस्ट, एक होंगी है यूनियन लिस्ट, एक होंगी है कंकरेंट लिस्ट। ये हुण गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दे विच जो अपने एक संविधान दिता गया इंडिया नूं, उहदे विच ये आउंदी स्टेट लिस्ट प्योरली, नॉट ईवन कंकरेंट लिस्ट। यूनियन लिस्ट नूं तां तूं छड्ड दिओ। हुण गवर्नमेंट एक गाइड जिहड़ी लिया रही है, ये बिल्कुल पास नहीं होना, पारित नहीं हो सकता। अगर किते खुदा ना खासा पारित हो गया पार्लीमेंट तों, यह सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन कर देना। दो तीन वारी पिछले 10 साल मैनूं पता है गवर्नमेंट ने, अय्यर ने भी सारिया स्टेटा दे स्पोर्ट्स मिनिस्टर बुलाए, पर एक मिनट लगता कि स्पोर्ट्समैन अपने फेडरेशन्स नू रन करन दे विच कोई ना कोई हेल्प करनगे इस बिल दे मुताबिक? नहीं नहीं, गुरबीर जी तो सामने साडे बैठे आ, सरदार रणधीर सिंह साडे सामने बैठे आ, कि ये दो स्पोर्ट्समैन जिहड़े आ इह किन्ने किहो जिहे स्पोर्ट्समैन आ जिहड़े फेडरेशन नू चला रहे आ? बट जदों जदों किसे नू चांस मिलूगा उह चलाउणगे। इक बंदे नाल कॉमन मान लो एक बंदा सेम वेवलेंथ ते नहीं है। मैं एक चीज चांस मिलूंगा नहीं जी, चांस उभर के आना पैंदा गा। ए नहीं भी रिजर्व कर दो स्पोर्ट्समैन नू, ओ चलाउणगे फेडरेशन नहीं चला पाउंगा। मैं रिजर्व दी गल ही नहीं करदा, स्पोर्ट्समैन प्ले अ ग्रेटर रोल इन द रनिंग ऑफ फेडरेशंस? आई डोंट थिंक सो, इट विल नॉट, इज नॉट। गुरबीर, एक चीज हो रहा कि दो तीन होर जिहड़े इशूज आ मकसद है इस बिल दे, एक ते हैगा डोपिंग नू रोकण दा और दूसरा सेक्सुअल हरेसमेंट केसेस जिहड़े वध रहे आ, ये दोवां दे विच जिहड़ियां फेडरेशनस आ ओह बिल्कुल नाकामयाब रहियां। मैं दसदा जी, ए इंडियन ओलंपिक एसोसीएशन है इंटरनेशनल बॉडी दे कहण ते एक इत्थे एंटी डोपिंग एजेंसी बनाती है जिहदे जॉइंट सैकटरी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैड करदे आ। ये ऑलरेडी लागू हो चुकी है एंड सारिया फेडरेशन इन्हें सबमिट कर दिया, सारे एथलीट्स के टेस्ट ले जाते, एक कोई रॉ ही नहीं रह गया। सेक्सुअल हैरेसमेंट इज एन ऑफेंस, देयर इज अ क्रिमिनल लॉ, प्लीज प्रोसिक्यूट द पर्सन हु कमिट्स अ सेक्सुअल हैरेसमेंट केस।
Why do we need a separate sports bill? पर फेडरेशंस नू रोकना चाहिए ना क्योंकि वो डायरेक्टली डील कर दिया प्लेयर्स दे ना। रोकना चाहिए देखो रोकना तो चाहिए पुलिस रोकनी चाहिए मर्डर फिर भी मर्डर होंगे है जेड़ा कोई करता है उन्हें सजा दो खैर थोड़ा सिंपलिस्टिक व्यू लग रहा है कुलदीप कश्यप जी एक होर दी प्रोविजन है बिल दी वो हैगी खेड लोकपाल मतलब एक ओम्बड्समैन बनना तुम लगता कि जो हम कोर्ट केसिस होंगे रेंदे है घट आऊगा समय दसूगा क्योंकि किस तरीके नाल कितना इफेक्टिव ओम्बड्समैन है इंटेंशन तो अच्छी है उसने कितनी पावर दित्तियां जानगियां और किस तरह इस्तेमाल करूंगा पर्सनैलिटी के ऊपर डिपेंड करता और उन लीगल उन पावर्स केड़ियां दित्तियां जानगियां पर आइडिया अच्छा हैगा जे ओम्बड्समैन होवे इंडिपेंडेंट होवे रेगुलेटर होवे उस दे रोल नूं स्पेसिफाई किया जाए और चंगा उठे लग जाए सुप्रीम कोर्ट का जज या इस टाइप का हो जाए तो कोई वजह नहीं कि इतना फायदा ना हो है वा खेड लोकपाल दी क्योंकि आप देखिए या हॉकी दे विच की होया वा डेफिनेटली रिक्वायरमेंट भी हैगी है बट एट द सेम टाइम वो गल उत्थे आ जाती है कि इंप्लीमेंटेशन उहदी की हुंदी है क्योंकि गवर्नमेंट भी सारा कुछ इंप्लीमेंट नहीं करती फेडरेशन भी इंप्लीमेंट नहीं करती पिछे जिहड़ी स्पिरिट आ सानू उस स्पिरिट नू लेना चाहिए ना कि साडी एनर्जी जिहड़ी आ उह इन्नी रोंग साइड ते चैनलाइज हो के असी इहो जिहा जिन्नी एनर्जी असी जे इन्नी रोंग साइड ते ला रहे हां जे किते असी पॉजिटिवली लाइए तां साडे बहुत वधिया रिजल्ट आ सकदे गवर्नमेंट भी आ नाल आवे नाल फेडरेशन दे अंदर जी मैं जाते हैं तां मैं पुछना चाहना कि जे इह बिल गवर्नमेंट ने पुश कीता फेडरेशन से किस तरह विरोध करनी मैं दसदा जी ए हालात बहुत खराब होंगे और सफर कौन करेगा स्पोर्ट्समैन इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने बिल्कुल क्लीयर करके चिट्ठिया लिखिया छे चिट्ठिया लिखिया पिछले छे महीनों च भी जे तुसी फेडरेशन के रजामंदी तो बगैर कोई भी लैजिस्लेशन लियाओगे इंडिया विल बी बैंड फ्रॉम पार्टीसपेशन इन इंटरनेशनल ओलंपिक गेम्स एंड इंटरनेशनल फेडरेशन ने एशियन गेम्स वगैरह वगैरह रोक ला देनी है यह नहीं होना चाहिए सियानफ ये है भी मंत्री साहबान नवे आए अजय माकन जी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का नुमाइंदा इंडिया बैठा रणधीर सिंह जी सारा जानी जाना इस गल का आपस बह के को वाया मीडिया कढ़ो ना कॉन्स्टिट्यूशन का यदा मर्डर करिए आप बाय स्टेट सबजैक्ट उत्ते लैजिस्लेशन लिया का ना आप ओम्बड्समैन बारे मैं दस दिना इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने भी कहता इंडियन ओलंपिक एसोसीएशन ने भी कॉन्स्टिट्यूशन पाता इट्स कॉल्ड कैस कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन फॉर स्पोर्ट्स और बड़ी जरूरी है असं ऑलरेडी इन्होंने चीजों करे जा रहे हैं इन्होंने बह के इन होर स्ट्रोंग करिए सो एक बह के यदा कोई फैसला करने की लोड़ है तुहाडा बहुत बहुत धन्यवाद तुसी डिस्कशन दे विच आए इस विच कोई शक नहीं है कि खेडां दे खेतर विच एक वड्डे पैमाने ते सुधार लियाउण दी लोड़ है सरकार जिहड़ा नैशनल स्पोर्ट्स डिवेलपमेंट बिल लियाउण जा रही है वह एक चंगा संकल्प है पर क्योंकि यह अंतरराष्ट्रीय खेड नियमों अनुसार नहीं है इस नूं पास करन तो पहला इस उत्ते सारयां दी सहमति बनाउण दी लोड़ है इस दे नाल ही अज दा प्राइम खत्म करदे हां कल फिर मिलांगे एक नवें मुद्दे दे नाल नमस्कार सत श्री अकाल खुदा हाफिज़